ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଞ୍ଜ ସାହିତ୍ୟରେ ଦାମ୍ପତ୍ୟ ପ୍ରେମ ଆଲୋଚନା କରିବେ ଭଞ୍ଜ ସାହିତ୍ୟିକ ଗବେଷକ ଏବଂ ଆମର ବରିଷ୍ଠ ସଦସ୍ୟ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ପ୍ରଭାତ କୁମାର ନନ୍ଦ ମହାଶୟ। ଆଉ ଆଜିର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ସଞ୍ଚାଳନା କରିବେ ଭାଇ ବିଭୂତିଭୂଷଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀ, ଏବଂ ଶେଷରେ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବେ ଆମର ବାବାଜୀ ଭାଇ, ଆଉ ରମାକାନ୍ତ ଭାଇଙ୍କୁ ସମ୍ମାନିତ କରିବେ ଭାଇ ହେମନ୍ତ କୁମାର ଦାସ। ଆଉ ମୁଁ ଆଉ ସମୟ ନଉନି, ବର୍ତ୍ତମାନ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ଆଜିର ସଞ୍ଚାଳକ ଭାଇ ବିଭୂତିଭୂଷଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀଙ୍କୁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଗେଇ ନେବେ। ଭାଇ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ଶ୍ରୀ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୟ ଶ୍ରୀ ପ୍ରଣାମ। ଆଜିର ଏଇ ସାରସ୍ୱତ ଆସରରେ ମା ବାଗଦେବୀଙ୍କ ଚରଣ କମଳରେ ଅର୍ଘ୍ୟ ଢାଳି ଆସରରେ ଉପସ୍ଥିତ ସମସ୍ତ ସାହିତ୍ୟ ଅନୁରାଗୀ ବରେଣ୍ୟ ସଦସ୍ୟଙ୍କୁ ସାରସ୍ୱତ ପ୍ରଣାମ ଜଣାଉଛି। ସଂଯୋଗ ସଂଗୋଷ୍ଠୀ ତଥା ହ୍ୟୁମାନ୍ ପୋଟେନ୍ସିଆଲ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଟ୍ରଷ୍ଟ ଦ୍ୱାରା ଆୟୋଜିତ 106ତମ ୱେବିନାରରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ହୃଦୟର ସହିତ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ମୁଁ ବିଭୂତିଭୂଷଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀ, ଓଡ଼ିଶାର ଉପାନ୍ତ ଜିଲ୍ଲା ନୂଆପଡ଼ାର ଉପାନ୍ତ ସହର ନୂଆପଡ଼ାରେ ମୁଁ ବାସ କରେ। ସୁତାର ବାବୁ, ମୋତେ ଏହି ଅଧମକୁ ସଂସ୍କୃତି ପ୍ରେମୀ ତଥା ଲେଖକ ବୋଲି ପରିଚିତ କରାଇଥିବାରୁ ମୁଁ କୃତଜ୍ଞ। ମୁଁ ତ କେବଳ ସଂଯୋଗ ରୂପକ ଚନ୍ଦନ ବଣରେ ଏକ ନିମ୍ବ ବୃକ୍ଷ ସଦୃଶ ନିଜକୁ ଭାବେ, ଆପଣମାନଙ୍କର ବାସ୍ନାରେ ବାସ୍ନାହିତ ହୋଇ ନିଜର ପରିଚୟ ସୃଷ୍ଟି କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି। ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି, କଳ୍ପଦ୍ରୁମ ସଦୃଶ ସଂଯୋଗ ଗୋଷ୍ଠୀର ଛତ୍ର ଛାୟାରେ ଆମେମାନେ ସମସ୍ତେ ସଂଯୁକ୍ତ। ସମଭାବାପନ୍ନ କିଛି ବରିଷ୍ଠ ନାଗରିକମାନଙ୍କୁ ସଂଯୋଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ କରି ଆମମାନଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ଦିଗ ଯଥା ସାମାଜିକ, ସାଂସ୍କୃତିକ, ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ, ସାହିତ୍ୟ, ଭାତୃଭାବ, ସ୍ନେହ, ପ୍ରେମ, ଜ୍ଞାନ, ଶୃଙ୍ଖଳା ଭଳି ବହୁମୁଖୀ ବିକାଶ ଦିଗରେ ଅଗ୍ରସର ହେବାରେ ସହାୟତା ପ୍ରଦାନ କରିଥାଏ। ନିଃସ୍ୱାର୍ଥପର ତଥା କର୍ତ୍ତବ୍ୟନିଷ୍ଠ ତଥା ସମାଜରେ ଅବହେଳିତ ବର୍ଗଙ୍କ ଉତ୍ଥାନ ଦିଗରେ ସଦା ଚେଷ୍ଟିତ ଶ୍ରୀମାନ ହରଭାଇଙ୍କର ମାନସ ସମ୍ଭୂତ ଏହି ସଂଯୋଗ। ଶ୍ରୀମାନ ରାଜକୁମାର ଭାଇ ନିରନ୍ତର ଭାବରେ ଚେଷ୍ଟା କରିଥାନ୍ତି ସଂଯୋଗକୁ ସ୍ନେହର ସହିତ ଲାଳନ ପାଳନ କରିବା ପାଇଁ। ଶୃଙ୍ଖଳାର ବେଷ୍ଟନୀ ଭିତରେ ସେ ସଂଯୋଗର ଦୀର୍ଘ 2 ବର୍ଷର ଅଧିକ ସମୟ ଧରି ନିରବଚ୍ଛିନ୍ନ ଭାବରେ ଆମମାନଙ୍କୁ ମାର୍ଗ ଦେଖାଇ ଆଗକୁ ବଢ଼ି ଚାଲିଛ। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଆଗକୁ ବଢ଼ାଇବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବାକୁ ଚାହେଁ, ଏହି ୱେବିନାରକୁ ସଫଳ କରିବା ପାଇଁ ଆମମାନଙ୍କୁ କିଛି ନିୟମ ସହିତ ବନ୍ଧା ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଯଥା, ଆମେ ଆମର ଅଡ଼ିଓ ଭିଡ଼ିଓ ବନ୍ଦ ରଖିବା, ଯେତେବେଳେ ଆବଶ୍ୟକ ସେତେବେଳେ ଖୋଲିବା, ଏବଂ ଏହାର ସମୟର ସଦ୍ବିନିଯୋଗ ସହିତ ଆଗକୁ ବଢ଼ାଇବା। ପ୍ରଶ୍ନୋତ୍ତର ସମୟ ଅଛି, ପ୍ରଶ୍ନୋତ୍ତର ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କର ମନରେ ଯାହା ବି ସନ୍ଦେହ ଥିବ ଆମର ପ୍ରବକ୍ତା ମହୋଦୟଙ୍କୁ ଆପଣମାନେ ନିଜର ସନ୍ଦେହ ମୋଚନ ପାଇଁ ଚାଟ୍ ବକ୍ସ ଜରିଆରେ କିମ୍ବା ହାତ ରେଜ୍ କରି ଆପଣ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରି ପାରିବେ। ଖୁସିର କଥା, ଆଜିର ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମର ଜଣେ ବରେଣ୍ୟ ସଦସ୍ୟ ଶ୍ରୀମାନ ରମାକାନ୍ତ ଭାଇଙ୍କୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରିବା ଏକ ବିଶେଷ ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଛି। ଶ୍ରୀମାନ ମହାନ୍ତି ଏକାମ୍ର ବରିଷ୍ଠ ନାଗରିକ ସଂଘ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଦ୍ୱାରା ଆଦର୍ଶ ଦାମ୍ପତ୍ୟ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଜୟନ୍ତୀ ସମ୍ମାନ ତଥା ତାଙ୍କର ନିଷ୍ଠାପର ସମାଜସେବା ପାଇଁ ହରିଓମ୍ ସୋସିଓ କଲଚରାଲ ଆସୋସିଏସନ ଭୁବନେଶ୍ୱର ତାଙ୍କୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରିଛନ୍ତି। ଆମର ଜଣେ ସଦସ୍ୟ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ ହୋଇଥିବାରୁ ଆମ ପାଇଁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଗର୍ବ ଓ ଗୌରବର ବିଷୟ। ଆସନ୍ତୁ ଭାଇ ଡକ୍ଟର ହେମନ୍ତ କୁମାର ଦାସ ମହୋଦୟଙ୍କୁ
श्रीमान रमाकांत भाई उद्देश्य मानपत्र पढ़ी संवर्धित करेंगे। श्रीमान हेमंत भाई को अनुरोध करी से दया करी निज ऑडियो वीडियो ऑन करेंगे एवं मानपत्र पढ़ा हे भाई को अनुरोध करी एस अधिकंतु तीन मिनिट पर्यंत समय ने क्षमा चाहू समय परिसीमा भितर बांधि श्रीमान हेमंत भाई नमस्कार जय जगन्नाथ। आज सन्धार सुजोग संजोग जोग दे भाई भौणी मानक मोर नमस्कार ओ शुभकामना। आज सुतार भाई अनुरोध रे मत गोटे विराट सुजोग मिली से मु कृतज्ञ जे आमे आमर जड़े वरिष्ठ सभ्य जड़े समाजसेवी कर्मठ व्यक्ति जड़े दरदी मनीष जड़े हृदयवान व्यक्ति जड़े कर्म तत्पर मनीष को आम सम्मानित करने जाऊ एवं परिणत बयस समाज सेवा प्रति आग्रह थिवा जोगु तांकु अनेक पुरस्कार प्राप्ति करिवारे सहाय्य करिछि। एटा आमको उत्साहित करिछि तांकु आम सहयोग आम संजोग रे आउ थरे सम्मानित करिया पाए एथि तांकु सम्मानित करिया पूर्वरु मानपत्र पढ़िया पूर्व मु आउ गोटे कथा भाईक विषय कहिबि। से भाईक त कहिगलेनी विभूति भाई से होउछन्ति श्रीजुक्त रमाकांत महांति एवं रमाकांत भाई मुझे विषय पदे कह पूर्व गोटे कथा कह आपण मैंने जानते हैं 2019 नोबेल प्राइज पाई तीन जन केमिस्ट्रे से मध्य जड़े थे जॉन गुडेनबर्ग से गुडेन से टेक्सास यूनिवर्सिटी सी 97 इयर्स थिले एवं से 97 इयर्स जो पाइले से समाज गोटे बड़ दान करते आमर ये लिथियम बैटरी उपरे लिथियम आयन बैटरी उपरे बाहर करते जोटा कि समाज सेवा बहुत बड़ा जो सांग मैंने पचारे आपड़ पुणी लाबोरेटोरी जाऊँच 97 इयर्स से कहले गोटे उत्तर मैन इज नॉट रेडी टू डाय आफ्टर रिटायरमेंट। तेणु यही कथा कहार तात्पर्य है आमर वरिष्ठ सभ्य रमाकांत महांती यही बयस परिणत बयस समाज सेवा आगे आसे कम करा स्वीकृति मिलूची। तेणु आम आम संजोग तरफ गोटे मानपत्र पढ़ी तांकु सम्मान जनवाई चाहूँ मानपत्र पढ़ुची। माननीय श्रीजुक्त रमाकांत महांति दिव्य चितेशु बयसर अष्टम दशक आपणकर जुव सुलभ कर्म चंचलता आम को मुग्ध करिछि दृढ़ मनोबल कर्तव्य निष्ठा और समाज सेवा प्रति आपणकर उत्सर्गीकृत मनोभाव हेतु आपण एबे भी बहु सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन रो गुरुदायित्व बहन करिछंति। जने सुलेखक सुवक्ता और उच्चकोटीर प्रशिक्षक भाव मध्य आपणकर सुनाम रहिछि। सफल दाम्पत्य जीवन रो 50 बसंत अतिक्रम करी आपण एकाम्र वरिष्ठ नागरिक संघ भुवनेश्वर द्वारा सस्त्रीक आदर्श दाम्पत्य सुवर्ण जयंती सम्मान रे भूषित होती। निकट अतीतरे आपणक निरविच्छिन्न समाज सेवा को स्वीकृति देई हरिओम सोशल कल्चरल एसोसिएशन भुवनेश्वर तार चतुर्दश स्वर्ण क्षेत्र उत्सव रे आपण को संबर्धित करिछि। मानव सेवा दिगरे आपणकर जीवनव्यापी साधना और कृति को साधना और कृति को स्वीकार करी संजोग आज आपण को सम्मानित करी गर्व करिवा सहित आपणकर दीर्घ और निरामय जीवन कामना करुची। संजोग परिवार 8/9/22 धन्यवाद भाई आपणकर दीर्घमय जीवन आमे कामना करुची धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद महाशय आप रमाकांत भाई को संबर्धित कर आसतु वर्तमान भाई रमाकांत महांती को अनुरोध करवा से सफल दाम्पत्य जीवन रिक ठार आम को किसी प्रकाश कर आम मान को दिग्दर्शन देवे। श्रीमान महांती भाई आपन को अनुरोध रहा
तीन मिनिट समय भितर आपण वक्तव्य समाप्त करने श्रीमान रमाकांत महांती धन्यवाद बंधुगण शुणा जा आज्ञा शुणा जा मोर संजोग परिवार समस्त भाई भौनी मानंकु प्रणाम जनाउछि एवं सेमानंकु शुभेच्छा जनाउछि। बंधुगण हरिओम क्लब मोर किछि सामाजिक कार्यकलाप को विचार को नहीं मत सम्मानित कर मो क्लब उत्तरोत्तर उन्नति कामना करुछि। क्लबर मानपत्र और उपढ़कन इत्यादि मत जी खुशी अधिक आनंद आपण मान शुभेच्छा और अभिनंदन मत आपण मान किसी करना आपण मैने मोर कि कार्य को स्वीकृति दे अभिनंदित कर सब बड़े व्यक्ति नुहे तार अवदान को अधिक लोक नजर को आनले से उत्साहित हवा संगे संगे अन्य माने मध्य सेवा पाई प्रेरणा पाइबे। संजोग परिवार तरफ रु करा जायछि एवं परिवार तांकर मध्य पूर्व इतिहास रहिछि मु जते दिन हला एथरे सभ्य होइछि मु देखिछि बा जानिछि या भीतर अनेक बंधु विभिन्न अनुष्ठान द्वारा संवर्धित होता पर संजोग अनुष्ठान तरफ मध्य संवर्धित होती तेणु यह प्रकार कार्य आम मान उत्साहित करोग पर भाई भौनी मानू एवं संजोगर कार्यकर्ता मोर सुतार भाई को एवं हर भाई को मध्य ए माध्यम रे मु मोर कृतज्ञता जनाउछि। आपण मानकर शुभेच्छा मते मोर बयस भूली पुणी आग को बढ़िवारे मते प्रेरणा देछि एवं मु अनुमान करुछि एई कार्य द्वारा आपण माने अन्य मानको मध्य उत्साहित करुछन्ति समाज सेवार प्रति हाँपी ये गोटे खूब भल कार्य से मुझे समस्त को कृतज्ञता जनाऊँ एवं भगवान को प्रार्थना करुची जे अनुष्ठान एवं अनुष्ठान सभ्य सभ्या मान उत्तरोत्तर उन्नति हो। धन्यवाद आपण को बहुत बहुत धन्यवाद आम आपको शुभकामना दूसु आप दीर्घ जीवि हंतु एवं समाज सेवार व्रती रहंतु आम समस्त रास्ता देखा आम कृतज्ञता जनाऊ आप आसतु आम आग को बढ़िया आपण मैंने जानते आज आम गहन अच्छा जड़े ज्ञानी सर्वगुण संपन्न साहित्य साधक श्रीमान प्रभात कुमार नंद महाशय प्रणाम जनई स्वागत करुक्त नंद पारादीप पोर्ट ट्रस्टर पूर्वतन सचिव अधुना से जगन्नाथ परिषद सभापति भारतीय संगीत प्रतिष्ठान उपसभापति ताछड़ा कलिंग भारती डाक्टर कविप्रसाद मिश्र स्मृति संसद भली अनेक गुड़े प्रतिष्ठान सह संयुक्त अच्छा यूर तर बहुमुखी प्रतिभार परिचय मिले से जगन्नाथ संस्कृति प्रचार प्रसार दिगरे निरवच्छिन्न भाव चेष्टित साहित्यकृति मध्य जगन्नाथ बोली तथा हो भगते जनमानस बहु आदृत समाज संस्कार उद्देश्य रचित अनवद्य रचना बेलहु हो सावधान भली अनेक रचना तथा एकांकिका
प्रतिष्ठावान साहित्य हिसाब साहित्य हिसाब रूप से प्रमाणित करे से जिते बड़े पारादीप पोर्ट ट्रस्ट कार्यरत थे किसी निरक्षर महिला मानू साक्षर कर साहित्य प्रति आकृष्ट कर मुख्य भूमिका ग्रहण कर निश्चित महनीय पदक्षेप महावात्या समय रिलीफ कार्य उल्लेखनीय अवदान ओडिशा प्रेस एंड मीडिया सोसाइटी तरफ पुरस्कृत कराड़ा साहित्य क्षेत्र में जीवन व्यापी साधना तथा समाज सेवाई संवर्धित होती निकट अतीत से कवि सम्राट उपेन्द्र भंज सम्मान अधिकारी सम्मान रे आम समस्ते संयोग सदस्य गर्वित तेरे आसतु आज आम आज वेबिनार रो मुख्य विषय को पाद बढ़ावा आज साहित्य आसर रलोच्य विषय है भंज साहित्य रे दाम्पत्य प्रेम अति सुंदर विषय वस्तु रीति जुगीय कवि कवि सम्राट उपेन्द्र भंज होशार काव्य जगतर मौरमणि उत्कलीय साहित्य आकाशर अन्यतम उज्जवल नक्षत्र अतीत मान वैदेहित विलास लावण्यवती कोटि ब्रह्मांड सुंदरी आजिकार विषय वस्तु दाम्पत्य प्रेमर निच्छक प्रमाण रही अनेक उच्चकोटीर रचना प्रमाण स्वरूप एक उदाहरण रूप से एक पद प्रेमिकार मानभंजन उपेन्द्र भंज लिखी गोटे अवना पद गोटे पद जोटा अवना नुह गोटे पद जोटा कि आगुरी पढ़े जहा पक्षर पढ़े से सखी उद्देश्य मानभंजन कर बरद विरसा नन सार वीर दब बध मान जरत तर जन माधव यहाँ आपण मैंने पढ़े पक्षपट पढ़ले से सामान हम पदवी आगर जहाँ पक्षर आसतु आउ अधिक समय न नहीं कवि उपेन्द्र भंज जगन्नाथ जणान पदे उपस्थापन कर आज सम्मानित प्रवक्ता को डाकवा उपस्थित है पदवी है मान उद्धारण कर हे कारण शरण मु तुम पाद तले मान उद्धारण कर हे कारण शरण मु तुम पाद तले अनाथर नाथ नीलगिरिनाथ जगन्नाथ नाम नीला चले महोदधि कूड़े कल्पवत मूले विजे करिथ बड़ देउले लक्ष योजन रे गज डाक देला रथ योजन रे गज डाक देला साधक शुणिल पशा खेले हे प्रभु जगन्नाथ आज साहित्य अवसर सफलतार आम आपण को प्रणाम जन नवेदन करुचु आमर यही साहित्य अवसर को सफल करेंगे बर्तमान भाई श्रीमान प्रभात कुमार नंद महोदय को आउ थे प्रणाम जन आम समस्त तरफ जोड़ नवेदन से आसतु एवं कवि उपेन्द्र भंज साहित्य रस आम को बुड़ाई दिंतु भाई श्रीमान नंद महोदय ये एक अनुरोध रखी जे से 45 मिनिट भितर वक्तव्य को निश्चित भाव रखे उपेन्द्र भंज साहित्य तो अगाध समुद्र भाई को आम समय सीमा भितर बांधि रखा चेस्टा करु तेणु मु क्षमा प्रार्थी भाई श्रीमान नंद महोदय सर अनम्यूट करी की कौन तो जय मां कलिंग भारती प्रथमे संयोग अनुष्ठान सुयोग्य संगठक मानंकु मु मोर भावपूर्ण प्रशंसा प्रदान करुचि कारण मु जो विषय रे आज आपण मानंकु किछि कहिया पे चेष्टा करिवि सेई भाव को
जे प्रेम रीति से भाव को एकत्रित करने जो शक्ति आवश्यकता और जो लीला आवश्यकता आज जुगरे आज समय आमर संयोग पर ही कर समस्त आयोजक मान को भावपूर्ण मोर सम्मान प्रदर्शन करुच्ची एवं आज समस्त बरेण्य वक्ता जो मान की सरस्वती साधक सारस्वत साधक कारण सरस्वती कृपा नीतिजुगीय साहित्य संपर्क आलोचना रे आग्रह रखा कौन सी व्यक्ति पक्ष संभवपर नुहे आरंभ करी कवि सम्राट उपेन्द्र भंजर शेष जीवन घुमुसर मठ से से पुरी जो अवस्थान कर देहत्याग कर शेष रचना हूँ नीलाद्रीश चौतीसा कौरु क्ष पर्यंत अक्षर क्रम आद्य अक्षर क्रम से चौतीटा से रचना कर जगन्नाथ महाप्रभु स्तुति संपर्क से प्रथम पदटी आपण मान सम्मुखे गान करुची कारण जगन्नाथ आशीर्वाद नहीं ही आम आज कार्यक्रम को आरंभ करवा समग्र ओडिया साहित्य यदि जगन्नाथ अधिक किए लीला माधुर्य विषय प्रचार करिथाय सी हूँ उपेन्द्र भंज कवि सम्राट उपेन्द्र भंज तांकर विभिन्न काव्य जेते बेले से सुजोग पाई आमर जगन्नाथ महाप्रभु श्रीक्षेत्र पुरुषोत्तम से प्रशंसा गान कर सबुठारु विशेषत्व शेष रचना एवं शेष पद जहाँपर कि लेखनी चालना करना नीलाद्रीश चौतीसार प्रथम पदटी क अक्षर पदटी आपंख उपस्थापन कर कर पत्र जोड़ीण कंबुराज्य राजन कमलावर सन्निधाने किवर्णी विभालित कंजसूत भावित जे कंज चरण इक्षणे जे नीलाद्रीश कहित कुटील बही हरित वक्र वह कंभुना भी कुटील भक्त जने सरल कर तू ही न की करू छे नीलाद्रीश कही तो कुटील वही हरित वक्र बही अछ ये जगन्नाथ स्तुति करवि सम्राट उपेन्द्र भंज तर जीवन रेष शेष पद ये रचनार आज विषय वस्तु एत व्यापक जे जी भाव सगर में केते बिंदु जल अच्छी मरुभूमि केतुका राशि अच्छी से संपर्क चिंता करवा जहा भंज साहित्य दाम्पत्य प्रेम विषय चिंता करवा ही से उपेन्द्र भंजर जो आधुनिक जुगरे जिते बड़े वैदेशिक साहित्य संस्कृति प्रभाव रे एक नव साहित्य सृष्टि आंदोलन आरंभ है आमर पुरातन धरोहर साहित्य यहा प्रति विमुख हो किसी लेखक तो मु साहित्यिक कहबी ना लिखी किसी लेखक से माने कहिले उपेन्द्र भंज होचंती आमर सबुठ बड़ आतंक कहीं ना साहित्य केवल नारी और डिक्शनरी
कलिंग भारत प्रतिष्ठाता जे कि भंज साहित्यर जे आद्य प्रचारक गुरु विच्छन्न चरण पटनायक से कहते ठीक तुम्हें जहा कह ठीक कारण साधारण व्यक्ति जो मान साहित्य प्रवेश नहीं तो भंज साहित्य आतंक भंज साहित्य को पठन करने को हेले मनन करने को हेले से जो भाव सुधा को आस्वादन करने को हेले मानव साहित्य ज्ञान आवश्यकता रही से केवल एक नारी एवं डिक्शनरी जो रचना ताली प्रशंसित करज नारी को सम्मान दि जाए ना से समाज केवे उन्नत होना विश्व इतिहास केवल भारत इतिहास एवं डिक्शनरी जहाँ कह शब्दकोश आम जो कह अभिधान इमितिक ही साहित्यिक अच्छा ना जीवन अभिधान को से न देखी अभिधान विशारद मान ही साहित्यिक तेणु उपेन्द्र पाल साहित्य एक उच्च स्तरीय साहित्य एक समाज उत्थान निमित्त अभिप्रेत यह से प्रमाण कर नारी और विषय कही आम से निंदा करना वर्तमान आम विचार करवा संक्षिप्त भाव जे उपेन्द्र भंज के समय रे जन्म ग्रहण करते निर्दिष्ट जन्म तारीख बा वर्ष एपर्त सुधा जना पड़ी ना तथापि सप्तदश शताब्दी शेष चरण से जन्म होते जहाँकि षोलश अशी षोलश पंचस्तरी षोलश नबे यह भाव में बेचना करा जाए कारण तर प्रथम लेखा रसलेखा से लिखी थे सतरश दस मसीहपर अन्न्य काव्य रचना करते तेणु से हूँ आमर सप्तदश शताब्दी शेष दशक एवं अष्टादश शताब्दी मध्य शतक ये समय से कवि से समय रे जेकोसी कवि विषय आलोचना करने लेखक विषय आलोचना करने को जो समय लेखनी चालना कर समय संपर्क सामाजिक जीवन संपर्क अर्थनैतिक जीवन संपर्क राजनैतिक जीवन संपर्क आम ज्ञान रहा आवश्यक कारण कवि यही समाज उत्तरण पाई से कवितार साहित्य रचना कै से समाज तार जो चरित्र तार जो भाव से समस्त से समाज रू ही आहरण कले जो कवि औपन्यासिक प्राबंधिक गाल्पिक चतुर्पाश्व समाज रु चरित्र मान ग्रहण कर घटना मान को घटना मान को नहीं एक साहित्य मंडल वर्णाढ़ परिवेश सृष्टि करती से सफल साहित्य उपेन्द्र भंज समय रे गजपति मान प्रभाव नथिला दिव्य सिंहदेव थिले एवं सुल्तान गोलकुंडार सुल्तान अधीन रे ए उत्कल राज्य थिला केतेबेले गजपति पुरी रे रहुथिले त केतेबेले गजपति खोर्धार रहुथिले कपिलेन्द्र देव समय रे जो गजपतित्व गंगा ठारु गोदावरी जो जय करी केवल राज्य जय नुहे सांस्कृतिक क्षेत्र में जगन्नाथ संस्कृति प्रचार क्षेत्र में साहित्य प्रचार क्षेत्र में से जो गजपति जो क्षेत्र जो विशिष्ट सहयोग थिला अवदान थिला उपेन्द्र भंज जो काव्य रचना कले से अवस्था नत ओडिशा संपूर्ण पराधीन जिते मोगल मानकर जिते मोगल मानकर अधीन रे उत्कल रहिला सेतेबेले विदेशी शासक माने से माने तांकर उद्देश्य दुईटी थिला गोटे थिला आमर संपत्तिर अपहरण
ଏବଂ ଆମ୍ବ ସଂସ୍କୃତିର ଅଧୋପତନ। ଯେଉଁ ଶାସକ ଆସିଲେ ସେ ଇଂରେଜ ହୁଅନ୍ତୁ, ସେ ମରାଠା ହୁଅନ୍ତୁ, ସେ ମୋଗଲ ହୁଅନ୍ତୁ, ସେମାନେ ସମସ୍ତେ ଉତ୍କଳରୁ ବହୁ ଅର୍ଥ, ବହୁ ଧନ ରତ୍ନ ସେମାନେ ସବୁ ତାଙ୍କୁ ନେଇଯାଇଛନ୍ତି। ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟତଃ ଇଏ ଉତ୍କଳୀୟ ଓ ଅସ୍ମିତା ଆମର ଯେଉଁ ସାଂସ୍କୃତିକ ଧରୋହର, ଯେଉଁ ବିଶ୍ୱଧର୍ମ ପ୍ରେମ, ତାକୁ ଅସମ୍ମାନିତ କରି ତାକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ତଳିତଳାନ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ସବୁ ଚେଷ୍ଟା କରିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ନିଜ ସଂସ୍କୃତିକୁ ଆରୋପିତ କରି। ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟର କଥା ଅନେକ ଉତ୍କଳୀୟ ସେଥିରେ ମଧ୍ୟ ମୋହିତ ହେଇଛନ୍ତି, ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମଧ୍ୟ ମୋହିତ ହେଇକି ଅଛନ୍ତି। ଆମେ ପାଶ୍ଚାତ୍ୟ ସଭ୍ୟତାର ପ୍ରଭାବରେ ଆମର ଚାଲିଚଳନ, ଆମର ଖାଦ୍ୟ ଗ୍ରହଣ, ଆମର ଦୈନନ୍ଦିନ ଚର୍ଯ୍ୟା, ସେଥିରୁ ଆମେ ମୁକ୍ତି ନାହୁଁ। ତେଣୁ ସେଭଳି ଏକ ସମୟରେ ନାରୀମାନଙ୍କର ଅବସ୍ଥା ଅତି ଦୁର୍ବିସହ ଥିଲା। ଏକ ଦରବାରୀ ଶାସନରେ ସହଜିଆ ଭାବ, ଜୀବନକୁ କେବଳ ଉପଭୋଗ କରିବାର ଇଚ୍ଛା, ଜୀବନର ବିଭିନ୍ନ ସାରସ୍ୱତ ଭାବକୁ ମହୋନ୍ନୀତ କରିବାର କୌଣସି ସୁଯୋଗ ନଥିଲା। ସେତେବେଳେ ଆସି ଏବଂ କାମ ବାସନା ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ହେଲେ ପୀଡ଼ନକ, ଏବଂ ସେଇ ଅବସ୍ଥା ହିଁ ଉତ୍କଳରେ ଥିଲା। ବହୁ ସ୍ତ୍ରୀ ଗ୍ରହଣ, ବହୁ ପତ୍ନୀ ଗ୍ରହଣ ତ ଗୋଟେ ସାଧାରଣ କଥା ଥିଲା। ନାରୀର ମର୍ଯ୍ୟାଦା, ମାତାର ମର୍ଯ୍ୟାଦା ରକ୍ଷା କରାଯାଇପାରୁନଥିଲା। ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜଙ୍କୁ ବହୁ ଭାବରେ ତାହା ଦଂଶନ କରିଥିଲା। ତେଣୁ ତାଙ୍କ ସେ ପ୍ରଥମେ ଚିନ୍ତା କଲେ ଯେ ମୁଁ ନାରୀ ଜାତିର ଉତ୍ଥାନ, ନାରୀ ଜାତିର ସାମାଜିକ ଜୀବନରେ ନାରୀମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଉନ୍ନତ ଭୂମିକା ରହିଛି, ମୁଁ ତାହାକୁ ହିଁ ତାହାକୁ ମହିମାନ୍ୱିତ କରିବି, ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ କାବ୍ୟ କବିତାରେ ତାହା ହିଁ ସେ ରଚନା କରିବେ। ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜଙ୍କ ପୂର୍ବରୁ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱ ସାହିତ୍ୟରେ କୌଣସି ସ୍ଥାନ ନଥିଲା। ଶାରଳା ଦାସଙ୍କର ଯେଉଁ ମହାଭାରତ, ତାକୁ କୁହାଗଲା ଏଇଟା ଗୋଟେ ହଳୁଆ ମହାଭାରତ, ଇଏ ସାହିତ୍ୟ ନୁହେଁ, ସାହିତ୍ୟ ରଚନା ନୁହେଁ, ଇଏ ଏଣୁ ତେଣୁ ଗୁଡ଼ିଏ ଶବ୍ଦର ଗୁନ୍ଥନରେ ଗୋଟେ ରଚନା ହେଇଛି, ଦୀର୍ଘକାଳ ରଚନା ହେଇଛି। ପରେ ଅନ୍ୟ ଯେଉଁ କବିମାନେ ଆସିଲେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କୁ ସର୍ବଭାରତୀୟ ଯେଉଁ ସାହିତ୍ୟିକ ଦରବାରରେ, ସାଂସ୍କୃତିକ ଦରବାରରେ ଉଚ୍ଚ ମାନ ଦିଆଯାଉନଥିଲା। କାରଣ ସମଗ୍ର ଭାରତରେ ସଂସ୍କୃତ ସାହିତ୍ୟର ଅଧିକ ପ୍ରାଧାନ୍ୟ ଥିଲା। ଯେଉଁମାନେ ସଂସ୍କୃତ ଭାଷାରେ ରଚନା କରୁଥିଲେ ସେହି ତାଙ୍କୁ ହିଁ ପଣ୍ଡିତ ଭାବେ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଉଥିଲା, ଏବଂ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଉଚ୍ଚ ମାନ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରାଯାଉନଥିଲା। ଦ୍ୱାଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଜୟଦେବ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦ ରଚନା କଲେ, ଏବଂ ତାହା ସମଗ୍ର ଭାରତରେ ଗ୍ରହଣୀୟ ହେଲା, କାରଣ ସେ ସଂସ୍କୃତ ରଚନା କରିଥିଲେ। ମୁଁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ଜାଣିପାରୁ ନାହିଁ, ଅନେକ ସାଧକଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପଚାରିଛି, ସାହିତ୍ୟକାରଙ୍କୁ, ଜୟଦେବ ଯଦି ଉତ୍କଳରେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ, ଏଇ ଓଡ଼ିଆ ପାଣି ପବନରେ ଯଦି ସେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ସେ ଓଡ଼ିଆରେ କାହିଁକି ସେ ଲେଖିଲେ? ସଂସ୍କୃତରେ ଯଦି ଯେତେ ଉନ୍ନତ ମାନର କାବ୍ୟ ସେ ରଚନା କରିପାରିଲେ, ତାହେଲେ ଓଡ଼ିଆରେ ମଧ୍ୟ କିଛି ଲେଖିଥାନ୍ତେ। ହୁଏତ ସେ ଏଇଥିପାଇଁ ଲେଖିନାହାନ୍ତି ଯେ ଲେଖିବାର ମୂଲ୍ୟ କଣ, ତାହା ତ ସର୍ବଭାରତୀୟ ସ୍ତରରେ ଆଦୃତ ହେବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଯାହା ସର୍ବଭାରତୀୟ ସ୍ତରରେ ଆଦୃତ ହେବ ମୁଁ ସେଇ ଭାଷାରେ ଲେଖିବି, ଏବଂ ସେଇ ଭାବକୁ ଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜ। ହେଲେ ନା, ଆମ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାର ମଧ୍ୟ ଗାମ୍ଭୀର୍ଯ୍ୟ ଏତେ ଭାବରେ ରହିଛି ଯେ ଆମେ ଯେଉଁ ସାହିତ୍ୟ ରଚନା କରିବୁ ତାହା ମଧ୍ୟ
संस्कृत साहित्यर समकक्ष हम एवं ताकर मुख्य उद्देश्य था। अनेक समालोचना जो कहते अति क्लिष्ट शब्द से व्यवहार करतींकर उपमा उपमा अलंकार बुझाप पांडित्यर आवश्यकता अच्छी। हाँ पांडित्यर आवश्यकता अच्छी यही ये जातिर एक उन्नत मान साहित्य को भाषा को से सर्वभारत प्रतिष्ठित करने को चाहते तेणु से घोषणा कले घेन नैषध पराय नैषध को तुम संस्कृत साहित्य सब उच्च मान दौ तो निटी ब्रह्मांड सुंदरी पढ़ लावण्यवती पढ़ वैदेश विलास पढ़ तहरे संस्कृत साहित्य रु अति उच्च मान साहित्य सृष्टि करा तेणु सी से प्रथम उद्देश्य रहा मु संस्कृत ठार उच्च मान साहित्य रचना करी द्वितीयतः नारी मान को एक सम्मानजनक स्थान और साहित्य प्रदान करी एवं तृतीयतः उत्कल संस्कृति जो जयगान जगन्नाथ संस्कृति जो प्रतिष्ठा रखा ताम ये तीनोटी मुख्य उद्देश्य था तीनोटाक उद्देश्य से सफल होतीटाक उद्देश्य से सफल होती समग्र साहित्य कृतिर निर्यास हूँ जे प्रेम प्रणय प्रति मानवर समर्पण भाव प्रेम कहले आम कौन बुझू जे मानवर जो जौन संभोगर जो लालसा तहार एक उन्नत रूप एक सुसंजत रूप एक कविमंजुल रूप ताही हूँ प्रेम तेणु पाशविक प्रेम एवं मानविक प्रेम मध्य जो प्रभेद रही प्रभेद को सर्वप्रथमे कवि सम्राट उपेन्द्र भंज से समग्र विश्व प्रतिष्ठा कर एवं अल्प समय भर तो ये कथ कह संभव हम ना तेणु जो प्रेम जो भाव प्रदर्शन लिखी जा विभिन्न काव्य प्रेम को चारोटी स्तर से विभक्त कर प्रथम तो साधारण प्रेम जहाँकि आम इंद्रिय मान द्वारा ही हुए अरे राधा कृष्ण को देखिले बोली सीना आकर्षित हेले एवं से आकर्षण एक उन्नत मान प्रेम एक धरोहर सृष्टि कला समग्र विश्व तेणु साधारण प्रेम यही आम जो इंद्रिय अच्छी श्रवण दर्शन ये माध्यम ही आम प्रथम सृष्टि हम जहा मानव पाई जहा साधारण इतर जीव मान पर से ये साधारण प्रेम साधारण प्रेम जिते बड़े उत्तरण लाभ करे मानविकता लाभ करे जिते बड़े सी ही जाए प्रीति उपेन्द्र लिखी प्रीति होई जे बेड़े मधुर चुधार त्रुषा पूरी हुए विधुर तुम्हें साधारण प्रेम तो कहते ना से प्रेम टा जिते उत्तरण हम तार प्रेम भाव से प्रीति रे परिवर्तन एवं से प्रीति जिते घनीभूत हम एवं नर और नारी मध्य एक मानसिक स्तर में गोटे मिलन भाव हम से सी दाम्पत्य जीवन परिणाम कवि स्वर्ण उपेन्द्र भंज रसिकावल से सुधरा लिखी जहां आरंभ करी प्रीति होई जे बेड़े मधुर तृषा पुणी हुए विधुरा
ये आसला प्रेम रु प्रीति को आसला पुणी आउ गोटे उत्तरण तार जोगे दईबे होइले दंपति पद तोले मिले इंद्र संपत्ति। अरे इंद्र संपत्ति जहाँ की सर्व ये ब्रह्मांड सब श्रेष्ठ संपत्ति से संपत्ति तू पाई केत बेले साधारण प्रीति को तू दाम्पत्य प्रेम तू परिणत कर तू दाम्पत्य प्रेम हूँ श्रेष्ठ भाव ये मानव समाज रे। एवं शेषर पी कहले एथेरे जीवन नरसिबे कौन हब पशु माने बस हेले ए रसे से पाषाण जो थी नरसे कहले जदि एक कथा जे न बुझी पारुची से इतर प्रेम जो पशु मान प्रेम निजी सीमित कर रखी से पाषाण। अरे साधारण पशु मध्य से प्रेम को अनुभव कर प्रेमिका मान देखु पशु पक्षी मान तेणु ताकि दाम्पत्य प्रेम हूँ श्रेष्ठ प्रेम एवं से दाम्पत्य प्रेम कौन उपेन्द्र भंजन दृष्टि नारी को तुम्हें पुरुष नारी को उपभोग कर एवं नारी पुरुष को उपभोग कर ये गोटे सर्वकालीन अपवाद रही पुरुष नारी को उपभोग करे नारी पुरुष को उपभोग करे उपेन्द्र भंजन ताहा ही प्रमाणित कर नारी एवं पुरुष जेतेबेले उभय जीवन को उपभोग करने को आरंभ करिवे अनुभव करिवे सेते बेले ही ताहा ही दाम्पत्य एवं ताहा केबले भावरे हबो एक पति एक पत्नी व्रतरे उपेन्द्र भंजन काव्य से नारी जौवन वर्णना करम क्रिया वर्णना कर गोटे नायक दुईटी नायक प्रति आसक्त होना कौन सी नायिका गोटे नायक व्यतीत अने नायक प्रति आकर्षित थे जो से समर्पण निजी को कर पुरुष नारी पाखे नारी पुरुष पाखे तेणु सी हूँ सफल दाम्पत्य जीवन जौन जीवन एवं लावण्यवती काव्य गोटे छोटिया उदाहरण मुझे देवी मिथिला नव संगम काले से कले नियम एक पति एक पत्नी व्रत जगते से हुदंपति साधुंक सुख संपति मधुर आकृति आलो गीत से पद महाविपत्ति को नाश करे चिंती चिंते उप इंद्र भंज पर मनंद कहे रसिक जनक तेरे कहे रसिक जनक छे ही रसिक जे एक पति व्रत जे बाबद्ध एवं ताहा ही सफल दाम्पत्य जीवन एवं से दाम्पत्य जीवन तार भाषा कौन अरे देह को नहीं तो एत कथा से उपेन्द्र भंज कहते जवाधरी देह इतर नुह जुबा वैकुंठ पुरी जवाधरी देह तो प्रेमिकार देह नारी देह से केवल काम क्रिया प्रति सीमित नुह रे बाबा से जुबा वैकुंठ पुरी से हूँ जुवक युवती मानकर वैकुंठ पुरी मान श्रेष्ठ पुरी जोटि भाव विनिमय कुंठा न था वैकुंठ जिते साधु संपत्ति लाभ कर संपत्ति ऊर्ध संपत्ति किसी ना तेणु ताक ग्रहण कैसे
ଏବଂ ଉପେନ୍ଦ୍ର ମହନ୍ତଙ୍କର ସାହିତ୍ୟର ଯେ ଦାମ୍ପତ୍ୟ ପ୍ରେମ ସେ ଦେହାତୀତ ପ୍ରେମ ଦେହରେ ସେ ପ୍ରେମ ସୀମିତ ନୁହେଁ। ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ପଦ କହିବି ତାଙ୍କର ଲାବଣ୍ୟବତୀ କାବ୍ୟର ନାୟକ ନାୟିକା ନାୟିକା ଠାରୁ ବିଚ୍ଛିନ୍ନ ହୋଇଛି। ବିଚ୍ଛିନ୍ନ ହେଲା ପରେ ନାୟକ ଭାବୁଛି ଆଉ କଣ ମୋର ନାୟିକା ସହିତ ମିଳନ ହେଇପାରିବନି। ହଁ ହବ ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜଙ୍କ ଚିନ୍ତାଧାରା ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ରସିକର ଚିନ୍ତାଧାରା କିପରି ସେ ନାୟିକା ସହିତ ମିଳିତ ହବା ପାଇଁ ସେ ତାର ଚିନ୍ତା କରୁଛି। ଏକ ଶାଶ୍ୱତ ଚିନ୍ତନା ସାତ୍ତ୍ୱିକ ଚିନ୍ତନ ଆଜିକାଲି ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଗୋଟେ ବିରହ ହେଇଗଲା କୌଣସି କାରଣରୁ ଯଦି ପତି ପତ୍ନୀଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ପତି ପତ୍ନୀ ତ ମୁଁ କହିବିନି ସେମାନେ ନ ରାଜି ସାଧାରଣ ନ ରାଜି ସାଧାରଣ ନ ରାଜି କହିଲେ କିଛି ଟିକେ ଭାବର ଟିକେ ହେଲା ଇଏ ଚାଲିଲାଣି କଣ ଆତ୍ମହତ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ ନା ସିଏ କଲାଣି ଆଉ ଗୋଟେ କଣ କରିବା ପାଇଁ ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜଙ୍କ ତାଙ୍କ ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ପ୍ରେମର ସାର୍ଥକତା ଅର୍ଜନ କରିବା ପାଇଁ ଧୈର୍ଯ୍ୟ ଦରକାର। ନାୟକକୁ କହୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ବନ୍ଧୁ ନାୟକ କହୁଛନ୍ତି ମୁଁ ଆଉ ଜୀବନରେ ମୋ ନାୟିକକୁ ପାଇବିନି ତେଣୁ ମୁଁ ଜୀବନ ହାରିଥିବି। ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜ ସନ୍ଦେଶ ଦଉଛନ୍ତି ସାହିତ୍ୟିକ କବି ସମ୍ରାଟ ବନ୍ଧୁ କହିଲେ ମିତ ଜୀବନ ରଖ ଜୀବନରୁ ଅଧିକ କିଛି ନ ଲେଖ ଜୀବନ ଥିଲେ ହୁଏ ସବୁ ପ୍ରାପ୍ତ କୁଇ ସମ୍ଭାବିତ ଅସମ୍ଭାବିତ। ଆରେ ତତେ ଯାହା ଅସମ୍ଭାବ ବୋଲି ଜଣା ପଡୁଛି ନା ବର୍ତ୍ତମାନ ଅସମ୍ଭାବିତ ତାହା ସମ୍ଭବ ହେଇପାରିବ କେମିତି ଯେହେତୁ ଦେହଟାକୁ ଧାରଣ କରିଥିବୁ ନା ଶରୀରଂ ଆଦ୍ୟଂ ଫଳୁ ଧର୍ମ ସାଧାରଣ ଶରୀର ସୁସ୍ଥ ରହିଲା ଯଦି ମାନସିକ ଭାବରେ ସୁସ୍ଥ ରହିଲୁ ତାହେଲେ ତୁ ଯାହା ଚାହିଁବୁ ତାହେଲେ ସବୁ ସଫଳ ହବୁ। ଆଉ ନାୟିକାକୁ ପାଇବାକୁ ତୁ ଚାହୁଁଛୁ ତ ଆଉ ଜୀବନ ହାରିଦେଲେ ତ ସରିଗଲା ତୋ ଜୀବନ ତୋର ଶରୀର ତ ସରିଗଲା ଆଉ ତୁ ପାଇବୁ କେମିତି। ଅନ୍ୟ ପକ୍ଷେ ତାକୁ ଉତ୍ତରଣ କରିକି ଦେଖୁଛନ୍ତି ଲାବଣ୍ୟବତୀରେ ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜ ଜୀବ ସହସ୍ର ଜନ୍ମେ କି ପାଶୋର ଅମୃତ ତରୁ ପ୍ରିୟ ବାଣୀ ମଧୁର ଭାବୁଛି ଏଇଟା ଇଏ ବୈରାଗ୍ୟ ଇଏ ବିପ୍ଳବ ଯାହା କହନ୍ତି ଯାହାକୁ ବିପ୍ଳବ ସଂଗାର କୁହାଯାଏ ଆଉ ଭେଟିବି ନହୁଛି ପରତେ ଭେଟ ହବାର ଉପାୟ ଅଛି ଏତେ କହିଲେ ଗୋଟେ ଉପାୟ ଅଛି ଇଏ ରାୟକ କହୁନି ଯେ ମୁଁ ଜୀବନ ହାରିଦେବି ଯାଇକି ଏସିଡ୍ ମା ଫୋପାଡ଼ି ଦେବି ମୋର ପ୍ରେମିକା ମୁହଁରେ ନା ସେ ଚିନ୍ତା ସେ କରୁନି। ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜ ସାହିତ୍ୟ ହଉଛି ସାମାଜିକ ଚିନ୍ତନ ଏକ ଶାଶ୍ୱତ ଚିନ୍ତନ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଚିନ୍ତନର ଉତ୍ତରଣ ଜୀବନଟା ତେଣୁ ସେ କଣ ଚିନ୍ତା କରୁଛି ଯେ ପୁଣି ବିରହ ନଳେ ଦହନ ପନ୍ତା ଏ ମୋହର ତନୁ ବଦନ ମୁଁ ଯୋଉ ବିରହରେ ଯୋଉ ମୁଁ ଯୋଉ ଜଳୁଛି ନା ସେଇ ବିରହ ଅଗ୍ନିରେ ଯଦି ମୋ ଦେହଟା ଭସ୍ମୀଭୂତ ହେଇଯାଆନ୍ତା ତାହେଲେ କଣ ହୁଅନ୍ତା ଭସ୍ମ ଉଡ଼ାଇ କୃପାରେ ପବନ ନେଇ ପକାନ୍ତା କାନ୍ତା ସନ୍ନିଧାନ ସେଇ ଯୋଉ ଭସ୍ମଟା ପବନରେ ଯେତେବେଳେ ଉଡିବ ତେଣୁ ସିଏ ନେଇକି ମୋର ଯୋଉ କାନ୍ତା ମୋର ଯୋଉ ପ୍ରେମିକା ତାର ପାଦ ପାଖରେ ନେଇ ପହଞ୍ଚେଇ ଦେବ ସନ୍ନିଧାନ ତାହେଲେ କଣ ହବ କିସ ବୋଲି ବାଳା କରନ୍ତେ ଦୃଷ୍ଟି ତହିଁ ପରେ ହୁଅନ୍ତା ସୁଧା ବୃଷ୍ଟି କହିଲା ଯୋଉ ମୁଁ ଯେହେତୁ ତା ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଗଲି ତାତେବେଳେ ଘର୍ଷଣଟା ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ତ ନିଜେ ତ ଯାଇପାରୁନି ମୁଁ ଜାଣିନି ସେ କୃତି ଅଛି ପବନ ଯଦି ଉଡେଇକି ନେଇ ମୋତେ ପହଞ୍ଚେଇ ଦବ ତାହେଲେ କଣ ତାର ଯୋଉ କୃପା ଦୃଷ୍ଟି ନାୟିକାର ଯୋଉ ଦୃଷ୍ଟି ଭଞ୍ଜ ନାୟିକା ସେ ଭଞ୍ଜ ନାୟିକାରେ ଅଶ୍ଳୀଳତା ନାହିଁ କୃତ୍ରିମତା ନାହିଁ କେବଳ ମଧୁ ହିଁ ଦୃଷ୍ଟି
तेणु से करता से करता कृपा दृष्टि सुधा दृष्टि सुधा को अमृत को दृष्टि करता से जो भस्म उपरे ताहले कौन हंता मूर्ति मंत मु चाही मुख कर जोड़ी जनांति स बुदुक की भावना नायिका प्रति के नायक समर्पित है पारे उपेन्द्र भंजक नायक नायिका कर भाव एवं ठीक से भाव रे वर्तमान जो प्रेम अशुद्धता देखा दी बर्तमान प्रेम नैष्टिकता ना उशृंखला देखा प्रेम यदि श्रृंखला न रही शालीनता रही से प्रेम सफल हो पार से मानविक प्रेम नुहे से पाशविक प्रेम तर गोटे छोटिया काव्य अच्छी सुवर्णरेखा अनेक कहते भंज केवल खाली क्लिष्ट शब्द लिखी कि पद टी पढ़ू आप क्लिष्टता अच्छी साधारण गाँव रे जी चाटशाड़ी जाए बुझीपर कथी कौन जे नायक नायिका सामना सामने होती बहुत नायिकार इच्छा मु नायक को देखती नायकर इच्छा तक नायिका को देखती कितु कहीं क्या देखी पार ना कि सुंदर वंदना उपेन्द्र भंज कर लज्जाशीलता अरे लाज जदि ना ना प्रेम से तुष्टिता तुम्हें तुम केम काम कला प्रदर्शन तुम रुद्ध द्वारा तुम प्रतिशत कर प्रेमिका सहित कर प्रेमिका प्रेमिक सहित करू कि राजस्तार नुह उपवन नुह पार्क नुह रास्ता कड़े नुह उपेन्द्र भंज सुंदर भाव वर्णना कर मोह आगरे उभा हेला बेले मुख नुआई थाई सदा बेले जिते मो पाक आसा मुझे भल पाऊँ मो नायिका जिते मो आग को आसबाद मुह को तल कर मुख नुआई थाई सदा बेले मोर न चाहला बेले नाई चाह दे मोही दृष्टि कर मोही दृष्टि अर्थ पृथ्वी को दृष्टि कर मैं तल को चाहे जदि के चाहे बेलू सी चाह दौ तार सांगे सांगे से तार मुह तल कर मोर चाहिए हूँ भंगिया प्रेमिक ये आधुनिक जुगर प्रेमिक प्रेमिका मान तुम ये शिख तुम कौन से कवि सम्राट उपेन्द्र भंज तुम्हें कौन तुम स्मारकी दे जाइंट कौन उपदेश दे जाइंट प्रेम को सफल करने मोर चाहिबा कु बड़ सरधा लाज कृपण करू थाई बाधा कहला जो लाजटा से कृपण ही मत सीधा सड़क चाह पार या प्रेम ये न ये प्रेम जो रहा श्रृंखला श्रृंखलित प्रेम ये विशृंखलित प्रेम नुहे रास्ता कड़े आम कुकुर बिराड़ी भड़ी तमें मानव तुम्हें मुख्य कामी तुम ये प्रणव मध्यम तुम्हें ही मुख्य लाभ करेणु श्रृंखलित हो उपभोग कर जौवन को उपभोग कर किंतु श्रृंखलित हो एक प्रति ये तुम्हें विश्वास रख एवं जवाधीर देह नारी देह को एक पीड़ा पीड़ा भूमि भाव हम ना उभय एक उन्नत क्रीड़ा प्रदर्शन करोगी भाव ग्रहण कर सहयोग हेले ही एक उन्नत मान संसार तुम्हें मन एवं चित्त प्रेम को केवल मन भितर केन्द्रीभूत कर ना मन रू चित्त स्तर को आण देहरु ताको देहातीत कर ताले तुमरो से प्रेम संपूर्ण जीवन पाई सफल हो एवं ता समाज पे मंगल मंगलकर हम जो समाज रे अधिक श्रृंखलित दंपति रही सुखरे जीवन जापन करते समाज तो सुखी से समाज तो केवल आम राज्य परिकल्पना कर पार एक आनंदमय परिवेश सृष्टि कर पार तेणु उपेन्द्र भंज काव्य नारी सब बेले पुरुष ठार अधिक से पारंगम प्रेम प्रदर्शन कर शेष उदाहरण आपन को देवी समय मन है कवि सम्राट उपेन्द्र भंज सब बड़ उपलब्धि हूँ प्रशंसा
समग्र विश्व यही वर्तमान तो जर्मन भाषा रे इंग्राजी भाषा रे सब अधिक सब अनुवाद हो सारा रामचंद्र एवं सीता विषय अन्य मान सब कवि मान जो वंदना कर देवता और देवी भाव ग्रहण कर कवि सम्राट प्रेमी कहे ना से देवत्व ही मानवत्व मानवत्व को मानवत्व देवत्व को उत्तरण हम तेणु राम राम जड़े मानव जड़े पुरुष जड़े रसिक एवं सीता से भाव से रसिका से नारी से नायिका ये स्तर को सी आत मधुसा रात्रि जिते बेले देखा हो रामचंद्र कौन कर ना गोटे सीता गोटे चिटा तुम दौरान बोलिया को समय ना चिटा लिखुं मु प्रतिज्ञा करुची जे मु तम छड़ा अन्य कहा प्रति मु आकर्षित हेबी ना क्या शय्याशायी करी ना चिट्ठी दे बड़पण मु देखेबी जे मु तमर जो प्रीति निष्ठा ठू मोर प्रेम निष्ठा मध्य अधिक किंतु भंजिया नारी सी आहरी चतुरी सीता से गोटे पत्र कजल सी गोटे तो उत्तर दौरान कहला तमें गोटे जन्म पाई कौन कौ मोर शत शत जन्म पर्यंत मु तम व्यतीत आहक पति भाव ग्रहण करी ना जदि केत अवस्था आसे ताहले मु दूत पठाई तुमको डकई तुम सहित चली जी कि अन्य कहा विवाह कर अन्य कहा को मन कर तेणु रामचंद्र और सीता ये जो मधु मधुसर्जा रातिर जो वर्णना ये अन्य साहित्यिक मान से साहस करना तेणु रामचंद्र गुरु हूँ राम उपेन्द्र भंजन गुरु हूँ राम तारक मंत्र पर सादे मोहर कवि पण उदे राम तारक मंत्र प्रसाद रु मोर कविपण उदय तेणु रामचंद्र चिंता आराध्य किंतु आप शेष रक्षा करेंगे वैदेश विलास शेष से रामचंद्र और सीता लीला को सी वंदना कले जिते बड़े शेष को रामचंद्र मर्यादा पुरुषोत्तम भाव को रक्षा करने प्रजानंद रंजन भाव को रक्षा करने जिते बड़े से लक्ष्मण हाथ में सीता जिते बड़े पठेदे वन को वनवास को उपेन्द्र भंज कहे ना मुकू मो रचना लिखी ना तुम्हें मो गुरु पार मो आराध्य देव हई पार तरणी कूल सार प्रसाद निरंतर कहे उप इंद्र भंज मूल शबद सागर पार पे मुझे शब्द सगर पार कर अहम भाव मोर अच्छी किंतु अहम भाव क्या तरणी कूल सार प्रसाद निरंतर ये रामचंद्र प्रसाद तेणु एटी से संपूर्ण भाव समर्पित होगा जो अन्याय कर राम सीता प्रति से लिखिले शेष शेष पद देखिए आम वैदेश विलास शेष छंद विभंग रस बोली मु नवर्णीली एते बुधे बोली छंती एहा दोष छंद गीते तुम जो आचरण करना सीता मांग कौन दोष न थी एटा विभंग एटा रस नुह ये काव्य नुह ये कविता नुह ये साहित्य नुह तेणु मुझे रचना करी ना हे तो अन्य रामायण कर्मान रचना कर विभंग रस बोली भी नवर्णिली ये बुधे बोली दोष छंद गीते छंद अर्थ सात्विक हम जो छंद जो गीत सब गाचे ना जो वृत्त अच्छी छंद अच्छी तार कौन उद्देश्य जीवन को श्रृंखलित कर गोटे निर्दिष्ट भाव रे निर्दिष्ट रीति रे जिते आम कविता पाठ करुचु सेत बेले आमर जीवन श्रृंखलित होउचि आमर चिंता श्रृंखलित होउचि विच्छुरित हेउ नाही
केन्द्रीभूत हूँ आम भावर उत्तरण हूँ आम अंतर्मुखी हूँ आम बहिर्मुखी भौतिक होना निर्यास तेणु उपेन्द्र भंजर साहित्य मूल लक्ष्य हूँ दाम्पत्य प्रेम गारिमा गान हे मानव समाज उच्छृंखल हो ना प्रेम को एक बणिज पदार्थ बोली भाव ना प्रेम संपूर्ण अंत चित्तर भाव मन को अंतर्मुखी कर चित्त को ऊर्धमुखी कर प्रेम रु आनंद लाभ कर सामयिक आनंद नुहे उपेन्द्र भंजन जो नायक गोटे चिटा उठे गोटे चिठी टे लिखुची बहुत दिन धरी से बाहर अच्छी विदेश को जाइए तेणु नायिका सहित एत सहज मिलन हे ना बहुत समय लगे तेणु भाव नायिका कौन भाव दूरे थिले पासे अच्छी थिबु एहा घेनी केते दूरे चंद्र केते दूरे कुमुदिनी क्या कौटि चंद्र कौटि अच्छी कही से कही पारे रवि आमर पद्म ना रवि कलर से सूक्ष्मता ना से माधुर्य ना से शीतलता ना जहाँ कि चंद्र किरण अच्छे तेणु से चंद्र को से चंद्र चंद्र तुलना दे कई फूल के निजर प्रचार करे ना पद्म फूल तेणु नायिका से तार नायक पाखे समर्पित अन्य पाखे प्रचार दूरे थिले पासे अछि थिबु एहा घेनी केते दूरे चंद्र केते दूरे कुमुदिनी प्रीति अभेद तंकर जेते दूरे थिले जे जहार सेता मु जहार जिए जहार सबुदिन पाई जाए थरे प्रेम हला पर दाम्पत्य सबुदिन पाई जेते दूरे पत्र पड़ी थिले रे ना बिना आने किनु होई चिन्नी रुख्य नाम बिना बंधु ते मंते मु तोर सबुठारे भोला उची सुंदरी को कोयर कोयर अर्थ निशर्त कृत्य कवि रचना करते सफल कर नायक गोटे नायिका प्रति के समर्पित समर्पित हो पार दही पदपल बुधार जयदेवता कहले कि कहे ये कौन ये पद स्पर्श ये कहे मु तो तार किणा चाकर मु तोर कोयर समय प्रति जत्नवान सही दाम्पत्य भाव भाई कवि सम्राट उपेन्द्र भंजन निर्यास जदि मु समय रु अधिक किसी कही था दाम्पत्य भाव मान तो शतकड़ा एक भाग कही उपेन्द्र भंजन तेणु जहा मु त्रुटि करी मत क्षमा करेंगे जय मा कलिंग भारती जय मा कलिंग तो जहाँ भी हो कहा जाए भंज साहित्य हूँ अगाध समुद्र से अगाध समुद्र रु आज श्रीमान प्रभात भाई मार्मिक उपस्थापन आम सामने परसी दे भंज साहित्य दाम्पत्य प्रेम कहा जाए भंज साहित्य सहज बोधगम्य नुहे किंतु आज भाई वर्णना आम मन को अति सहज बोधगम्य हो पारा से भंज साहित्य मध्यम समाज को वार्ता दे संयत प्रेम एवं आध्यात्मिक प्रेम उपरि समाज में ग्रहणीय हुए ताहले निश्चित भाव आम समाज जो आज जो प्रेम प्रति जहाँ भावना से सुधरब बोली मोर मन हुए जहा वर्तमान आम प्रश्न उत्तर कार्यक्रम को जीवा उपस्थित समस्त भाई भी मान को अनुरोध करी जदि जहाँ जहाँ भी प्रश्न अच्छी से
हाथ उठाई किंबा चाट बक्स मध्यम उपस्थापन करें। 15 मिनिट भितर आम आम कार्यक्रम को समाप्त करवा तेणु समय सीमा भितर आपण मैंने निजर प्रश्न पचारि पार। मोर गोटे प्रश्न मु आज्ञा पचारि कवि उपेन्द्र भंजन साहित्य को द्विअर्थक द्विअर्थ बोधक कह जाए आपण तो मत कौन नहीं जहाँ आप सत्य भंजंकर विभिन्न रचनार गोटी गोटे पदर अनेक अर्थ तात्विक तत्वदर्शी माने से माने तेको प्रकाश कर प्रकाश चली नूतन नूतन तार भाव से तार से सृष्टि कर उद्देश्य हूँ जे उपेन्द्र भंज चाहूले जे संस्कृत संस्कृत साहित्य समकक्ष एक उन्नत मानर साहित्य सृष्टि करने तेना संस्कृत भाव अनेक पदावली रही से गोटे शब्दर विभिन्न अर्थ रही देख रे नलिनी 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 रे पूरित ये गोटे शब्द नलिनी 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 चलती नलिनी सब अर्थ सब अलग कौटी नलिनी नायिका कौटी नलिनी हूँ पुष्करणी कौटी नलिनी हूँ पुष्प तेणु एक शब्दर जो बहु अर्थ आमर ये आमर जो भारतीय शब्द संभार विशेषतः संस्कृत शब्द शब्द संभार एवं आम ओडिया शब्द संभार गोटे शब्द बहुत अर्थ रही तेणु से भाव से जो रचना करिसंती उद्देश्य थिला पांडित्य प्रदर्शन नुहे तांकर उद्देश्य थिला जे भाव रचना करी जहाँ को कि समग्र विश्व उन्नत मानर साहित्य भाव रचना ताकि उद्देश्य था से क्लिष्टता जो है केवल आम स्वार्थपाई आम जातिर उत्तरण आप मन थोड़े जो आम जो भारत सरकार जिते शास्त्रीय मान्यता देते ओडिया भाषा कहीं बंगला तो दाबी कले आसाम तो दाबी कले आम बिहार दाबी कले केवल सक्षम है केवल उत्कल ओडिया भाषा कहीं ना सर्त थिला प्रथम जे तुम 2000 रु अधिक पूर्वर तुम प्रमाण थी दरकार जहाँ की शिलालेख रही विभिन्न शिलालेख द्वितीय कहला ये साहित्य एभली एक रुद्धिमंत साहित्य सृष्टि होती जहा कि काल काल धरी विश्वजयी होती आम उपेन्द्र भंजन काव्य कविता को आम केन्द्र साहित्य एकाडेमी आगे संस्कृति विभाग से ग्रहण कले आज जो उपेन्द्र भंजन से रुद्धिमंत साहित्य न था ताले उड़िया भाषा उन्नत मानर क्लासिकल जो लैंग्वेज भाव आम जो प्रतिष्ठा पाइल शास्त्रीय भाषा भाव से मान्यता मिल न था तेणु उपेन्द्र भंजन से जो काव्य प्रदर्शन से आज फल भाव पाच भविष्य भविष्य विश्व दरबार देखिए विभिन्न समय आलोचना चली एवं से आहरी प्रसिद्धि लाभ करेंगे उपेन्द्र भंजन एक विस्मय समग्र विश्व कह ये जो ये तो आम ओडिया मान तो केवल शिला शिल्प शिला उत्कर्ष आम कोणार्क कले कि शब्द उत्कर्ष शब्दर जो संपूर्ण एक उन्नत मानर जो अट्टालिका ता सृष्टि करते उपेन्द्र भंज एवं उद्देश्य केवल था जे संस्कृत साहित्य सहित ओडिया साहित्य को समकक्ष करने से द्विअर्थबोधक ये भाव में सब काव्य रचना कर धन्यवाद आज जदि आहार किसी प्रश्न थाए आप उपस्थापन कर बोधे कहार किसी प्रश्न ना उपेन्द्र भंजन साहित्य रे प्रश्न ही आसवा कहीं कहुए बोधगम्य नुहे एवं माने बहुत अर्थबोधक आप कहते आ गोटे कथा मु मान मोर अल्प ज्ञान देखे ये करने पचार आप कवि अवना साहित्य विषय आम किसी आलोकपात करेंगे कि
अबना साहित्य मान मानने कौनसी बनान नवल मूल अक्षर टी थी युक्ताक्षर थी हर्षईकार दीर्घकार आकार ये सब ना थी कौन सी बनान ना ये संस्कृत साहित्य ये रचना रही अन्य कौन सी प्रांत साहित्य ये रचना ना उपइंद्र भंजर सतत उपइंद्र भज उपइंद्र भंजर सतत दंडवत जनम जनम कर तबर भकत कौन सी बना ना आकार इकार उपइंद्र भंजर सत दंडवत दंड डा सी गोटे अक्षर युक्ताक्षर बना नुह जन्म जन्म कर तबर भकत जन्म जन्म तुम भक्त करते सुंदर भाव से बर्णना कर बुझे किसी कष्ट ना सतरंग एक विस्मय समग्र साहित्य विस्मय दुर्भाग्य उन्नत मान साहित्य संगीत उपेन्द्र भंजक साहित्य संगीत प्रधान कारण जो जाति संगीत ना जो जाति संगीत माध्यम नृत्य माध्यम कला माध्यम निज को उल्लसित कर उन्नत जाति वास्तविकता मानव को आध्यात्मिक दिग को नाप भजन कीर्तन नाम ये सब आवश्यकता रही दुर्भाग्य कथा आम से बर्तमान अपसारित बहुत बहुत धन्यवाद आज आप जो ज्ञान बांटिले निश्चित सब दिन मन रसतु आज आम शेष पहाच रे पाद बढ़ेगा मु आज कार्यक्रम कृतज्ञता ज्ञापन करने धन्यवाद अर्पण तो कह कृतज्ञता अर्पण करने भाई श्री बाबाजी चरण विश्वास को अनुरोध करी से आसबे एवं कृतज्ञता ज्ञापन करेंगे भाई बाबाजी चरण विश्वास जय जगन्नाथ रसिक रसे रत रसिक रे रहित रमा रमण रमणीय राहु रेख रतन रेखरे गोरचन राहाकु हेरी कली थय हे नीलाद्रीश रंजक रतिरंग कला रथे रधांग रोपिला रक्षक शिरोमणि रीति रुचिर मणि रसारे मान परसिला आज बक्ता प्रभात नंद सार नीलाद्रीश चौतीस रु क अक्षर रे आरंभ करथिले मुझे ये धन्यवाद कृतज्ञता देवा काल र अक्षर शेष कले मत मिनिट समय दिखाई मुझे तीनोटी कथा कह आज जो दाम्पत्य उपेन्द्र भंज से कीवड़ हेबा नृपति कीवड़ इंद्र संपत्ति सबु सुख उत्पत्ति स्थान दंपति एवं वैदेश विलास जो दाम्पत्य जीवन में कही बांधवी पराम ना सुंदरी बासे देह सज सरज पड़ी एवं आ गोटे लावण्यवती कही पद्मे पद्मालया को थिले तोसी कहु थिबो गेले हसी हसी तो आज जो आलोचना खूब भावपूर्ण थिला अति उच्चकोटर थिला एवं प्रभात सारंकर एते ज्ञान गारिबारे आमे आज खूब सुंदर भाव में शुणिलु तांकु आम संजोग तरफ रु संजोग परिवार थु अनेक अनेक धन्यवाद एवं कृतज्ञता ज्ञापन करुछि आज सभा रमाकांत भाई को जो दिगला आम प्रेरणा पाइल जो सम्मान दि जाइर समाज सेवाई सी एक कर्मठ व्यक्ति थे से आम मैंने प्रेरणा ग्रहण एवं हेमंत कुमार भाई सम्मानित कले रमाकांत भाई एवं हेमंत कुमार भाई को अशेष अशेष धन्यवाद आज मॉडरेटर आज जो परिचालना कले आम विभूति भूषण भाई
नुआपड़ा रु एते दूर थाई मते से सुंदर भाव रे हमर एई आज सभाटी को परिचालना कले संजोग तरफ रु एवं मो तरफ रु तांको अनेक अनेक धन्यवाद एवं कृतज्ञता ज्ञापन करूछि। आज जो सूत्रधर आमर सुतार भाई तांको मध्य मु धन्यवाद दउछि आ आर पछरे मार्क रो जो प्राण प्रतिष्ठाता एवं दिग्दर्शन दउथिवा हर भाई को मध्य धन्यवाद। तांकर टेक्निकल टीम सुस्मिता भौणी एवं एलिजा भौणी से तांकर बहुत श्रमदान करी एही सभाटी को साफल्य मंडित करथिबारु सेमानकु मध्य संजोग तरफरु एवं मो तरफरु अनेक अनेक धन्यवाद कृतज्ञता। जय जगन्नाथ। आउ बाबा जी भाई आपण भी कम रसिक नहुंती आपणकु मते बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। हो आज वेबिनार को ये प्रकृत आज वेबिनार को मैंने कौन समस्त जो अनुभव है तो समस्त जानता प्रकृत प्रकाश कर अति सुंदर आलोचना थी आई भविष्य केत उपेन्द्र बंधन अन्य गोटे दिग को लेकर आम आलोचना करवा आज वेबिनार ये रखा आम पुणी एकाठी हवा आसंता गुरुवार 15 तारीख में आगे वेबिनार प्रति मासरे गोटे साहित्य रखा जाऊ।